الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ جو کتاب پڑھ رہے ہیں وہ اس میں اس بات کا ذکر ہے کہ منہج سلف جسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم صحابہ کے طور و طریقے پر ہیں تو منہج سلف اصل حقیقت میں کیا ہے اور لوگوں نے اسے کیا سمجھ رکھا ہے. لوگ اپنے اپنے طور سے الگ الگ اس کی تعبیر کر لیتے ہیں, کچھ ایسی چیزوں کو اپنا لیتے ہیں جو منہج سلف میں سے نہیں ہیں. اور خاص کر گزشتہ درسوں میں ہماری ساتھ جو باتیں تھیں الدعوة الی اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف جب ہم بلاتے ہیں تو ہمارا اسلوب کیسا ہونا چاہیے. اسلوب کا مطلب کیا ہے؟ پریزنٹیشن, انداز. ہم اللہ تعالیٰ کی طرف بلائیں, بیہیویئر کیسے ہونا چاہیے. تو اس سلسلے میں قرآن مجید کی وہ نکال دیجئے, وہ مشہور آیت جو ہم لوگ سنتے ہیں, جیسے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ہو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین. سورۃ النحل آیا 125. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دعویٰ کرنے کا طریقہ بتلا دیا کہ کیسے آپ لوگوں کو بلائیں, حکمت سے اور نرمی کے ساتھ لوگوں کو بلائیں, موعظہ حسنہ جسے کہتے ہیں. اور اگر آرگومنٹ کرنے کی ضرورت بھی پڑ جائے تو بڑے اچھے انداز میں ان سے یہ کریں. تو اس سلسلے میں آج کے اس درس میں کچھ باتیں ہم پڑھیں گے. اسالیب دعوت کا اسلوب, اسلوب کسے بولتے ہیں؟ بیہیویئر انگلش میں بولیں, تمل میں کیا بولیں گے اس کو؟ یہاں عربی میں بولے ہیں الطریق, الطریق والفن, یعنی ایک کلا جسے کہتے ہیں. دعویٰ ہر کوئی کرتا ہے لیکن دعوت کا وہ اچھا سا انداز جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا, خاص کر اسلوب کہتے ہیں وہ راستہ جس پر انسان چلتا ہے. العلم الذي يتصل بكيفية مباشرة التبليغ وإزالة العوائق عنه. اور اصطلاحی تعریف اسلوب کی یہ ہے کہ ایسا علم جو آپ کے دعوت میں آپ کے میسیج کو دوسروں تک پہنچانے میں کام آ سکے اور راستے کی ساری رکاوٹیں اس سے دور ہو سکیں, اسی کو اسلوب کہتے ہیں. تو اسی طرح کچھ اور باتیں اس سلسلے میں ہم شروع کریں گے. کل ما طریقۃ, ایک چیز ہاں شیخ نے لکھا ہے, الاسالیب المنافیہ للرفق فی ذات الدعوہ. دعوت کے راستے میں کچھ باتیں ہوتی ہیں جو ہمارے لیے رکاوٹ کا سبب بنتی ہیں. ذرا سنیں, دعوت کے راستے میں آج ہمارے لیے کیا مشکل ہے؟ پہلے جیسا شوق جوق ہمارے دلوں میں نہیں ہے, نہیں تو بہتر ہے کہ لگا دیا جائے. ہاں, تو پہلے جیسا شوق اور جوق ہمارے دلوں میں کیا نہیں ہے؟ نہیں ہے. اور ہم لوگ دعوتی راہ میں وہ کوشش نہیں کر پاتے ہیں جو پہلے سے ہم بڑے متحمس تھے, بڑے شوق اور جوش ہمارے اندر تھا. تو اس کے کچھ اسباب شیخ نے یہاں بتلائے ہیں. سب سے پہلی چیز التہاون فی تزکیۃ النفس,
अपने नफ्स को प्यूरिफिकेशन यानी नफ्स को पाकिज़ा बनाने में सुस्ती से काम लेना। अगर दाई फजर की नमाज नहीं पढ़ता है तो वो दावत का काम क्या करेगा? क्या अनवर, तो आप लोगों में से कितने ऐसे हैं जो फजर की नमाज मस्जिद हफीदिया में पढ़ते हैं? माशाल्लाह, तौसीफ। शुएब, शकीब, आप नमाज, कितने लोग हैं जो दावत का काम हम लोग करते हैं? तो लेकिन सबसे पहली चीज़, अपने आप को हम क्या बनाएं, हम अपने तौर से हमारा नफ्स पाक साफ, इसलिए कि तभी ज़बान में तासीर पैदा हो सकती है, तभी ज़बान। तो ऐसा डर रहे हैं आप लोग जैसे शेर को देख के डरते हैं, हाँ, तो साहबा इकराम ने शेरों से भी नहीं डरा ना, हम मच्छरों से अगर डरेंगे तो कैसे होगा? हाँ, अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। يتساهل بعض الدعاة في تزكية أنفسهم, तो इस सिलसिले में पहली चीज़, आदमी जो दावत में निकले अपने नफ्स की इस्लाह कर ले। नफ्स की इस्लाह में नफ्स को बहुत सारी बीमारियाँ आती, उन बीमारियों में से एक बीमारी है अलउज्ब। अलउज्ब कहते हैं मियाँ मिट्ठू बनना। मियाँ मिट्ठू बनना क्या? हाँ नहीं, मियाँ मिट्ठू बनना बोले तो मैं बहुत काम कर डाला, बहुत सारे लोग मेरे हाथ पे मुसलमान हो गए, मैंने बहुत खिदमत कर ली, मैंने बहुत मस्जिदें बना दी, कई लोगों को मैं हिदायत पर ला लिया, अब मेरे आराम करने का वक्त है। जैसे बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मैं बहुत काम कर डाला, इसीलिए आप देखेंगे आज हमारी टीम के जो बड़े बड़े लोग हैं वो नहीं आते कहीं। क्या समझ कर नहीं आते हैं? हमें बहुत कर डाले बाप, तुम लोग वहाँ करो जाओ। तो इंसान की जो ज़िंदगी है वो ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम व अंदिर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े रहे, कब तक खड़े रहे? जब तक के जिब्रील अमीन आखिरी वही लेकर आए और अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। तो हमारी जो कोशिश है उसकी बाउंड्रीज नहीं है। जब तक जिस्म में जान है आप दाई हैं, आप एक सोशल वर्कर हैं, आप एक इस्लाम के सिपाही हैं, आपको जो अमानत अल्लाह ने दी है उसे आप पूरा करना है। बात रही बिजनेस की, जोरू बच्चों की, ये तो सबको है, हाँ नहीं है, सारे इंसानों को है। ये तो एक आजमाइश है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً। आपसे पहले जितने रसूल हमने भेजे हैं सबकी बीवी बच्चे हमने बनाए हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ घर में रहते, जैसे ही अज़ान होती अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर चले जाते, उठकर चले जाते, तो वफूद आते तो मिलने चले जाते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह से शाम तक कितना काम करते होंगे, डेलीगेट्स आते थे, बाहर से लोग मिलने आते थे, फ़ुकरा आते थे, मसाकीन आते थे, और गांव से लोग आते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तुम्हारा अल्लाह ने जो माल आपको दिया है हमको दीजिए। कैसे कैसे अंदाज लोगों के होते थे, बाहर खड़े होकर कोई नाम से पुकारता था, कुछ लोग कत्ल के इरादे से आते थे, दुश्मन थे, कत्ल के इरादे से आते थे। और कितनी बीवियाँ थीं, इतनी सारी बीवियाँ, हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से प्यार, हाँ। तो ये सारे काम हैं, आदमी जब दीन का काम करता है तो अल्लाह उसकी ज़िंदगी में बरकत देते हैं, बिजनेस भी अच्छा चलता है, सेहत भी अच्छी हो जाती है, मामलात जो पेंडिंग में है सब मामले अच्छे हो जाते हैं। तो इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस गर्चे के लोगों ने कहा कि हसन है कि अगर तुम मेरी इबादत करोगे तो मैं तुम्हारे सारे मामलात क्या तफर्रग इबादत ही, यानी मेरी इबादत के लिए अगर तुम टाइम निकालोगे, इसलिए कि दावा एक इबादत है। दावा क्या है? एक इबादत है। यामुरूना बिलमारूफ, यानी एक ऐसी उम्मत, कुंतुम खैर उम्मा उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ व तनहूना अनिल मुनकर। तो सबसे पहली चीज़ जो आदमी एक दाई के लिए ज़रूरी है अलउजब। अल कहा कि अलउजब, अलउजब, अलउजब अलग है, अलउजब अलउजब, अलउजब कहते हैं, क्या बोला मैं, अपने आप में खुश हो जाना।
कोई और बोलेगा नहीं, वो खुद अपने से बोलते रहेंगे, मैं ये करा वो करा ये करा। इतने बड़े बड़े किस्से कहानियाँ सुनाएंगे तो ये फहुवा मुअजबुन बिरायही व बिनफ्सिह, ये आदमी अपने आप में खुश है। जैसे एक आदमी आईने के सामने ठहरता, आह मैं कितना स्मार्ट, कोई बोला नहीं उसको, लेकिन क्या है वो अपनों से खुश है। वलफरहु बिअहवालिहा, ये आदत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि, अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में इससे परहेज़ करने को कहा है। अल्लाह ताला ने फरमाया फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को दूध के धुले मत बोलो। अपने आप को क्या नहीं बोलो, अपने आप को पाकीज़ा न बोलो। हुआ अअलमु बिमन इत्तका, कौन कितना मुत्तकी है, किसको मालूम है, अल्लाह को मालूम है। हो सकता है मैं अपने लिबास से टोपी से लोगों को क्या करूं, मखमसे में रखूं, लोगों को डाउट में रखूं, लेकिन ऊपर वाला तो सब जानता है ना कि हम अंदर से क्या हैं बाहर से क्या हैं। सारी बातें किसको पता है, अल्लाह सुबहान व तआला को पता है। जैसे अंडे हैं, हम लेने जाते हैं, ऊपर से सारे अंडे अच्छे सफेद दिखते हैं, घर में ले के बाद घर वाली बोलती क्या जी अंडे लाने नहीं आया तुम ना, कैसे अंडे लाए, तो वो कब मालूम होता है, फोड़ने के बाद मालूम होता है। इंसानों की हालत भी सब पूरे सफेद अंडे, सब अल्लाह वाले, सब अल्लाह वाले। लेकिन जिस दिन हशर बपा होगा, सारे हशर में जाएंगे मैं और आप, मेरी मेरी मेरा मेरा पोल खुलेगा, सबकी जिंदगियां सामने आएंगी और नाम अमाल पढ़ा जाएगा और लोग अपने अपने हक लेने के लिए आएंगे, बोलेंगे हजरत ये पहली सफ में थे, इन्होंने बहन की जायदाद मार ली थी, भाई का जा भाई की जायदाद मार ली थी, तो वहाँ देने के लिए हमारे पास क्या नहीं होगा, पैसे तो नहीं होंगे, दुनिया में थे नहीं दिए, आखिरत में गए पैसे नहीं हैं। अल्लाह बोलेंगे अच्छा ऐसा ठीक है, ऐसा करते हैं कि तुम्हारे रोज़े नमाज ज़कात जितनी भी नहीं किया है वो उनको दे देते हैं, तो वो दे दिए। और उसके बाद भी और कुछ लोग आए, अब देने के लिए नहीं है, अब क्या करेंगे, अच्छा उनके गुनाह आपके सर पे डाल देते हैं। तो हम नमाजी बनकर अल्लाह के पास गए थे, रोज़ेदार बनकर गए थे, लेकिन जो गुनाह हमने न किए वो गुनाह हमारे सर डाल दिए गए, जो बेनमाजी बनकर गए थे वो नमाजी हो गए, हमारी नमाजें सारी क्या है वहाँ चली गई। तो उस दिन के आने से पहले अपने आप को हम क्या कर लें, हल्का कर लें, हमारे जिस्मों पे किसी का हक ना हो, अगर हो तो दुनिया में उसे अदा करने की कोशिश करें। तो एक साहब ने मुझसे पूछा था कि शेख मुझ पर ऐसा मामला है, आपने कहा दर्स में, तो मैं कैसे सुबुक दोष हूँ, मेरे पास अब उतने नहीं हैं, थोड़ा थोड़ा करके ही सही मैं क्या हो जाऊँ उस मामले से, क्या हो जाऊँ सुबुकदोश हो जाऊँ, हल्का हो जाऊँ। तो अल्लाह ताला ने इससे मना किया है फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को क्या नहीं करो, क्या नहीं करो, अपने आप को पाकबाज न बनाओ। वला तमनुन तस्तकसिर, इसीलिए कहते हैं हसन बसरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं ऐ ला तमनुन बिअमलिका अला रब्बिका तस्तकसिर, अपने रब के पास अपने अमल से एहसान न करो। हमने नमाज पढ़ा मगरिब की, अल्लाह पर एहसान किया, अल्लाह के ख़जाने में कुछ इजाफा हुआ, हमने अपनी नजात के लिए पढ़ा, तो इसीलिए कहते हैं लौ अन्न इंसकुम व जिन्नकुम व अव्वलकुम व आखिरकुम कामू फी सईदिन वाहिद, अगर सारे के सारे एक जगह ठहर जाएं, कानू अला अतका कल्ब, यानी सबसे नेक हो जाएं तो अल्लाह के रहमत के ख़जाने में इजाफा नहीं होगा, अगर बुरे हो जाएं तो कोई कमी नहीं होगी। तो आज भी जो तो दाई को सबसे पहली कौन सी चीज़ अपने दिल से दूर करना है, हाँ अलउजुब, अलउजुब कहते हैं अपने आप में क्या हो जाना, खुश हो जाते रहना, ये बड़ी बीमारी आज हमारे में है। मैं अपनी जगह खुश हूँ, मैं बहुत करदा ले वाह, कब से हमें फाउंडर मेंबर हमें सब कब से कर ले कोई, अब करने का जरूरत क्या बोलते हैं हम आराम करेंगे, अब कौन करेंगे, आप करो बा बहुत करदा ले बम बुला के नहीं, इसलिए कि फाउंडर मेंबर पर ही ज़्यादा बोझ पड़ता है। इसके जो फाउंडेशन है, इस बिल्डिंग का जो फाउंडेशन है, चाहे जितने भी पिलर हो 10-5, आप 4 मंजिला भी बनेंगे, वजन किस पे पड़ेगा,
वो फाउंडर पिलर ही पर पड़ेगा, फाउंडेशन पे ही पर पड़ेगा। अब फाउंडेशन ये कहे कि नहीं नहीं हम तुम्हें बना लो, हमें हट जाते हैं, क्या होगा? वो विसाज बैठ ले सब। ये हालत हमारी है, ये हालत हमारी है। तो इसलिए हम क्या करें, एहसास जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, और एक तरह का ये अल्लाह जिम्मेदारी को महसूस करें। तो इसीलिए कहते हैं वखस्सा अलत उम्मुल मुमिनीन, कल ये आयत हमने पढ़ा, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون سورة المؤمنون آية نمبر 60 کل ہم نے پڑھا۔ یہ آیت جب نادل ہوئی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول یہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرے سہمے رہتے ہیں کیا وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں چوری کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، لا یا بنت الصدیق، اے صدیق کی بیٹی، یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، لیکن اندر سے ڈرتے بھی ہیں کہ کہیں اللہ قبول نہ کرے۔ نیک عمل کر بھی رہے ہیں، ڈر بھی رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قبول نہ کرے۔ اولئک یسارعون فی الخیرات، اولئک الذین یسارعون فی الخیرات، یہ وہ لوگ ہیں جو نیک کاموں میں سبقت کرتے ہیں، میں پہلے کہ تو پہلے، تو سبقت کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ثلاث مہلکات، تین چیزیں ہیں جو آدمی کو برباد کر دیتی، تین چیزیں ہیں جو آدمی کو نجات دیتی، وثلاث کفارات وثلاث درجات، تین چیزیں ہیں جو کفارے کا سبب بنتی ہیں، تین چیزیں ہیں جو درجات کی بلندی کا سبب بنتی ہیں۔ فَأَمَّا الْمُهْلِكَاتِ، جو ہلاک برباد کرنے والی چیزیں ہیں، فَشُحٌ مُطَاعٌ، شُح کہتے ہیں حرص، حرص آدمی کے اندر کیا ہے تھا، ایک حرص، اللہ تعالیٰ ایک چیز دے دیا، اس سے مور بیٹر کیا ہونا، مجھے ابھی تو میں یہ یوز کر رہا ہوں، اچھا اس سے بھی لیٹسٹ اگر کچھ ہے، میں نے کچھ کسی چیز کا اللہ نے مجھے مالک بنا دیا، میں سوچ رہا ہوں اللہ اس سے بھی بیٹر کوئی چیز ملتی کیا، تو یہ اس میں آدمی کیا ہوتا رہتا، شح، آدمی کے اندر لالچ، حرص۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ آدم کے پیٹ کو اگر کوئی چیز بھر سکتی ہے تو قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، تب تک اس کا پیٹ نہیں بھرے گا، وہ کہتا رہے گا اور چاہیے اور چاہیے۔ تو یہ پہلی چیز ہے جو آدمی کو ہلاک کرتی ہے، وہ ہے حرص، حرص۔ ہاں، وَهَوًا مُتْبَعٌ، اسی طرح آدمی کا نفسانی خواہشات ہیں، حرص الگ ہے، نفسانی خواہشات الگ ہے۔ آدمی ہوا، آدمی خواہشات نفس کے پیچھے چلتا ہے، نفس کو آدمی کنٹرول کرے اور تھوڑا مشکل ہے۔ سلف میں سے بعض بزرگوں نے کہا کہ عالجت نفسی 20 سنہ، مجھے نفس کے بناتے بناتے 20 سال لگ گئے، اتنے بڑے اللہ والے انہوں، خاص میرے خیال سے حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا، حسن بصری وہ کہتے ہیں کہ مجھے نفس کو کنٹرول کرتے کرتے کتنے سال لگے، 20 سال۔ جب اس اللہ والے کے لیے اتنا وقت لگا تو ہمارے لیے کتنا وقت لگے گا، معلوم ہے؟ تمہارا نفس تمہارے کنٹرول میں ہے نہیں، کیسے معلوم ہوگا؟ آپ کبھی سڑک پر جاتے جاتے کبھی آپ کی آنکھ بہک جاتی ہے تو سمجھو انکنٹرول ہے، آپ کا نفس کیا نہیں ہے، انکنٹرول ہے۔ اگر آپ کی آنکھیں بہکتی نہیں ہیں لیکن اندھا نہیں دیکھے گا، آنکھ والا تو دیکھے گا، اس آنکھ کو دیکھنے سے بچانا ایک مومن کی صفت ہے، جو اپنے آنکھوں کو کیا کرتے ہیں، نیچے رکھتے ہیں، غض بصر جس کا حکم دیا گیا ہے۔ وَإِعْجَابُ الْمَرْءِ بِنَفْسِهِ، تیسری چیز جو ہلاک کرنے والی ہے، آدمی کا اپنے آپ میں خوش ہو جانا، کوئی بھی بولے نہیں با آپ اچھے آدمی، کیا کیا کرتے ہیں آپ، انوچ بولتے ہیں، انوچ آگے بڑھ کو بول کو انہوں خود آپس میں کیا ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے رہتے ہیں۔ اعجاب المرء بنفس، یہ تین چیزیں۔ وَأَمَّا الْمُنْجِيَاتِ، یہ تین چیزیں جو نجات دینے والی ہیں، فَالْعَدْلُ فِي الْغَضَبِ، آپ غصے میں ہیں تو انصاف سے کام لو،
गुस्से में आदमी खोटे से बाहर हो जाता है, क्या हो जाता है, उखड़ जाता है। गुस्से में आदमी वर्जिनल आदमी बाहर पड़ जाता है। मालूम आपको नहीं मालूम, गुस्से में क्या होता है, असली आदमी बाहर आ जाता। नॉर्मल हालत में तक असली आदमी नहीं आता। किसी को असली आदमी देखना है तो क्या करना, उसे गुस्सा दिलाना। जैसे वो गुस्सा आएगा वर्जिनल आदमी बाहर आ जाएगा। तो कहा, और इसीलिए गुस्से के ताल्लुक से कहा कि गुस्सा अकेला आता है, बहुत सारी चीज़ों को लेकर जाता है, किसी की जान, किसी की इज्जत, किसी की हशमत, घर की कोई चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें गुस्सा लेके जाता है। तो हाथ पर, किसी का हाथ पर, किसी की जान। तो कहा वर्रिदा वल कस्त फिल फ़क्र वल गिना, नजात देने वाली एक चीज़ गुस्से में आदमी क्या हो, कंट्रोल में हो। नंबर दो, वर्रिदा वल कस्त फिल फ़क्र वल गिना, आप मालदार हैं तब भी अल्लाह से राज़ी रहो, और अल्लाह से राज़ी रहो, खुश रहो। जब मोहताजी में है तब भी क्या करो, अल्लाह से राज़ी और खुश। यानी आज लोगों का क्या, अच्छा ये हफ्ता अच्छा बिजनेस होगा, डबल प्रॉफिट आया, किसे बोलेंगे नहीं। उसके बाद के हफ्ता ज़र्रा बिजनेस में क्या, तो भैया बा ये हफ्ता पूरा लॉस ही, बा माल पूरा ये होगा। अच्छा तू जब मुनाफा आया था तो किसी को बोला था, नहीं बोला था। कहा कि दोनों हालतों में आदमी अच्छा रहे। वख़शियतुल्लाहि फिस्सर वल अलानिया, तीसरी चीज़ जो मुंजियात में से है, नजात देने वाली है, अल्लाह का डर दोनों हालतों में। दोनों हालतों में कब, आप जब प्राइवेसी में हैं, तन्हाई में हैं, आप अल्लाह से डरें। जब आप ओपन सारे लोगों के पास हैं तब भी अल्लाह ताला से डरें। मैं सब लोगों के साथ बैठा हूँ, मुंह में ज़बान तस्बीह चल रही है सुबह, लेकिन ऐसा ही अगर तन्हाई में रहा तो वेरी गुड, तन्हाई में भी आदमी क्या है, वैसे ही रहे। व अमल कफ़ारात, कुछ चीज़ें कफ़ारात हैं, सुन ली, याद है आपको, तीन चीज़ें मुहलिकात हैं, तीन चीज़ें मुंजियात हैं, तीन चीज़ें कफ़ारात हैं। कफ़ारात के माने हैं, एक गुनाह आदमी से हुआ तो अल्लाह ताला दूसरा सवाब का काम करता है, तो अल्लाह उस गुनाह को बख्श देता है। तो कहते हैं व इंतज़ारुस्सलाति बादस्सलात, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना। ये इंतज़ार आप कहीं भी कर सकते हैं। अभी आपने मग़रिब पढ़ लिया, टाइम देख रहे हैं, अल्लाह इशा की अज़ान कब होती, हमारे मौन साहब कब अज़ान देते, कब मैं अल्लाह के पास सरबसजूद हूँ, ये इंतज़ार, ये गुनाहों के कफ़ारा है। व इसबाग़ुल वुज़ू, वुज़ू को अच्छी तरह करना, कब, जैसे कहते हैं फिस्सबरात, यानी ठंड के ज़माने में भी आप क्या करें, वुज़ू अच्छा करें। अच्छी सर्दी होती है, अब तो माशाल्लाह हर जगह हीटर लगे हैं। वो ज़माना था जब मदीने की बस्ती थी जहाँ सर्दी होती थी, लोग सर्दी में वज़ू कराते। वनक़ल अक़दाम इलल जमाअत, जमात के लिए चलकर जाना। जैसे आज इमाम साहब बोले नहीं, हमारे पास जगह नहीं है, करीब के लोग आए तो कैसा आओ, बग़ैर सवारी के चल के आओ, तो वो सवाब है, गुनाहों का कफ़ारा है। अच्छा, व अम्मत दर्जात, कुछ चीज़ें हैं जिससे आदमी का दर्जा बढ़ जाता है। फ़ाम उत्तआम, माशाल्लाह ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, मिस्कीन को खाना खिलाना। हम लोग कभी सदक़ा कर देते हैं, कभी पैसे हो सकता है हमारे मिसयूज़ हो जाएं, लेकिन खाना अगर आप किसी को खिलाते हैं, ये ज़रूरी नहीं कि आप घर जाकर बनाया हुआ खाना ही खिलाएं, आप होटल से कोई पैक लेके भी दे सकते हैं, किसी मिस्कीन को दे सकते हैं। कहा कि बहुत बड़ा सवाब का काम है। व इफ्शा उस सलाम, सलाम फैलाना, सामने वाले को सलाम करना, सामने वाले के सलाम का जवाब देना, जिससे दर्जात बुलंद होते हैं। व सलातुम बिल्लैल वन्नास नियाम, रात को आप नमाज पढ़ें जब लोग सो रहे हों, जब आप रात को नमाज पढ़ें जब लोग सो रहे हों, ये भी सवाब का काम है। तो देखा आपने, तो दावती मैदान में दाई के लिए सबसे पहली चीज़ तज़किए नफ्स, इसमें सुस्ती नहीं करना, उनका नफ्स पाक हो। नफ्स को जो दीमक की तरह खाता है
वो अपनी तारीफ़ आप मियाँ मिट्ठू बनना, यानी अपना आप खुश होते रहना कि मैंने बहुत सारे काम कर लिए हैं, इससे आदमी बहुत जल्द अल्लाह ताला से दूर हो जाता है। कहते हैं बल इन्नल उजब, इन्नल उजब अकबर खतरा मिनत दुनूब, इसलिए कि उजब ये गुनाहों से ज़्यादा पुर ख़तर है। फल मुस्लिम इदा ताब मिन ज़म्बे गफर अल्लाह तआला बिइज़्नि, एक मुसलमान जब ये समझता है कि अल्लाह मेरे से ख़ता हुई है, मैंने उतने सारे काम नहीं किए हैं जो मुझे करना है, तो अल्लाह ताला उसे बख्श देता है। लेकिन उजब जिसके पास ये आदत है वो क्या करेगा, मुझे तौबा करने की भी ज़रूरत नहीं है, मैं क्या कर लिया हूँ, बहुत सारे काम कर लिया हूँ, मुझे कोई चीज़ करने की ज़रूरत नहीं, एक तरह के धोखे में वो होता है, तो उसका मामला ज़रा मुश्किल हो जाता है। ये देखिए वजह अफी तारीख इस्लाम अन अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह ला अलम फिल मुसल्लीन शैअन शर्रम मिन अल उजब। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह कहते हैं कि नमाज पढ़ने वालों में सबसे ज्यादा जो बुराई देखी गई है वो उजब है। वो लोग क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं कि अच्छा आज पांच नमाज़ पढ़ लिया मैं, अगर सुन्नत भी पढ़ ले, क़ियामुल्लैल पढ़ ले, तहज्जुद पढ़ ले तो आदमी, लेकिन उसके अंदर क्या नहीं आना चाहिए, जो हमने तो नमाज़ पढ़ी है, अल्लाह ने कितने दर्जे सवाब दिए अल्लाह बेहतर जानता है, पूरी नमाज का सवाब मिला या सवाब या सिर्फ फ़र्ज़ अदा हुआ अल्लाह ताला बेहतर जानता है। देखिए वलक़द काना रसूल अला मा आताहुल्लाहु इय्याहु मिन इस्मतिन व कमाल खुलुक़िन, अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी बड़ी फजीलत और मजियत दी थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने बारे में कैसे थे, सही बुखारी की रिवायत है, मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल कहते हैं इन काना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लयक़ूमु लियुसल्ली हत्ता तरिमु क़दमा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर नमाज पढ़ते आपके पाँव में वर्म आ जाता, आपके पाँव क्या होते हैं, सूज जाते। मैं भी ये हदीस पता नहीं कब से पढ़ रहा हूँ, लेकिन मैंने भी आज तक इतनी देर नहीं पढ़ा कि मेरे पाँव पर पानी आ जाए, लेकिन आप कोशिश करें, मैं भी कोशिश करूँगा कि कम से कम हमारे पाँव में क्या हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी सुन्नतें हैं, लोग क्या क्या सुन्नतें बताते हैं, ये भी तो सुन्नत है, ये भी तो सुन्नत है। फ़युक़ालुलह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जाता कि आप ऐसा इतनी देर क्यों ठहरते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अफला अकूनु अबदन शकूरा, क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा न बनूं। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आप जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर बहतान लगा, जिसको वाकई इफ़ के नाम से जाना जाता है, एलिगेशन, गलत इल्ज़ाम था। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि इतना परेशान हो गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगी कि आप ऐसा करें, मुझे अपने अब्बा के घर छोड़ दें। अपने अब्बा के घर आ गई तो बाद में कहते हैं तुम तहव्वलतु अला फिराशी, तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुछ कहती भी तो ये नहीं था कि लोग मान लें, जो सच था वो कहती व अन अर्जु अन युबर्रिउना अन युबर्रिअनी अल्लाह वलाकिन वल्लाह, लेकिन दिल में उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ये था कि ज़रूर अल्लाह ताला मेरे बारे में वही नाजिल करेगा, लेकिन जैसे वो कहती हैं वल्लाहि मा ज़नन्तु अन युन्ज़िला फी शअनी वहयन, लेकिन मैं ये दिल में समझती थी कि मैं एक मामूली सी खातून हूँ, क्यों अल्लाह आसमान से मेरे बारे में कुरान में आयत नाजिल करेंगे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इतनी पाकबाज, इतनी नेक खातून कि सुबह अगर कोई चीज़ कहीं से आ जाती दिरहम व दीनार तो शाम होते होते पूरा सदक़ा व खैरात हो जाता, यहाँ तक कि इफ्तार करने के लिए कुछ चीज़ भी उनके पास नहीं होती। कहती हैं वला अना अहक़रु फ़ी नफ़्सी, मैं अपने आप को इतनी हकीर समझती हूँ कि कुरान मेरे बारे में बोले, कुरान मेरे बारे में बात करे,
तो कहती हैं वलाकिन्नी कुन्तु अर्जू, लेकिन मुझे मुझे ऐसा आइडिया था, मैं ऐसा समझती थी कि हाँ अलबत्ता ऐसा हो सकता है कि मैं पाक हूँ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में बतलाया जाए कि मैं पाक हूँ, ऐसा हो सकता है। लेकिन कुरान में आयतें आ जाएं, इसका मुझे क्या नहीं था, यकीन नहीं था। ऐसा क्यों बोल रहे मुमिनीन? यानी वो अपने आप को इस काबिल नहीं समझती थी। इतनी नेक, पाकबाज, आफीफा, ताहिरा होने के बावजूद भी अपने आप को क्या नहीं समझती थी, इस काबिल नहीं समझती थी कि कुरान की आयतें उनके बारे में उतरें, और ये समझती थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दिखला जाए। तो कहती हैं फवल्लाहि मा राम मजलिसहु वला खरज अहद मिन अहलि अलबैत हत्ता उनज़िला अलैहि अलवही। कहते हैं कि बस यही बातें हो रही थी यहाँ तक के अल्लाह ताला की तरफ से वही आ गई। तो सूरह नूर की वो सारी आयतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी कि ये क्या इल्ज़ाम था, इन्नल्लज़ीना जाउ बिलइफ्क उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रुल लकुम बल हुवा खैरुल लकुम। यानी पूरी आयतें उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में उतरी। ये देखिए, तो सहाबा इकराम भी अपने आप को, उनके अंदर ये आदत नहीं थी। कौन सी आदत? हमेज, क्या बोले से, हमेज। ये आदत सहाबा इकराम के अंदर भी नहीं थी। उनके अंदर तवाज़ो था, सिंपलसिटी थी, इनकिसारी थी, आजिज़ी थी। जैसे उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन, इतने बड़े सहाबी, वो हुदैफा बिन यमान रज़ी अल्लाहु ताला अन, सूरह नूर की आयतें, कई आयतें हैं, इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ्क उस्बतुम मिनकुम, नंबर याद नहीं है, आप खाली उसमें अगर आप ये मारेंगे, सूरह नूर की कई आयतें हैं। तो देखिए, वकान उमर बिन ख़त्ताब, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन, इतने बड़े सहाबी, वो हुदैफा बिन यमान से पूछते हैं। हुदैफा बिन यमान रज़ी अल्लाहु अन मशहूर सहाबी हैं, जिनको कहते हैं साहिबु सिर रसूलिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे भेद की बातें उनको बताते थे। तो उनसे पूछते थे कि नशतुकल्लाह हल सम्मानी लक रसूलुल्लाह, यानी फिल मुनाफिकीन, यानी अल्लाह का, अल्लाह की कसम दिलाकर वो पूछते थे कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा नाम मुनाफिकों में लिया है? कौन पूछ रहे हैं? हजरत उमर पूछ रहे हैं हुदैफा से, हुदैफा बिन यमान से। अब हमारा आपका क्या हाल है? मैं तो दो चार तकरीरें करके, दो चार दुरूस देकर, हम अपने आप को क्या समझते हैं, बहुत हम अल्लाह वाले हैं। हर कोई ऐसे समझता है, मैं बशमूल मेरे अपने, हर एक को यह नाज है, फ़ख्र है, अल्लाह ताला बचाए, हर एक अपनी जगह अल्लामा है, सब अपने अपनी जगह हैं। तो अल्लाह ताला हम में लिल्लाहियत, खुलूस, तवाज़ो, इनकिसारी, आजिज़ी अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारा ज़ाहिर और बातिन दोनों को पाक कर दे। फ़यकूल, तो हुदैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं फ़यकूल वाला, यानी उसे कहते थे कि आपके बाद हम किसको तज़किया करें, यानी कहते हैं कि आप की जो ये है, ये बस एक डर था उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, कि वो पूछते थे कि क्या मैं भी मुनाफिकीन के लिस्ट में हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए उसके बाद वो कहते हैं पहली चीज़ फवजब अला दुआत अल इक्तिदा बिमा कान अलैहि रसूल वस्सलफ सालेह। ठीक है, इतनी सारी बातें सुन के मुझे और आपको करना क्या है? तो कहा बिमा कान अलैहि रसूल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जैसे अमल था वो अमल हम करें। वस्सलफ सालेह, सलफ सालेह का जो अमल है वो हम करें। मिनल मुआवबति अलल अमल सालेह, नेक अमल पर पाबंदी करें, नेक अमल की पाबंदी करें। बिदून इजाब बिही व इस्तिक्थारिह, और हमारे अंदर वो तकब्बुर, वो बड़ापन, और वो लोगों में हम बहुत नेक हैं इस तरह का एहसास न हो, तब जाकर ये चीज़ हमारे अंदर हो सकती है कि हमारा, हमारी दावत कामयाब हो सकती है। एक दूसरी चीज़ जो दावत के लिए ज़रूरी है, पहली चीज़ क्या पढ़े हम, अपने नफ्स को क्या करना, कंट्रोल करने का मतलब ये कि आप ये समझें कि मैं कुछ नहीं हूँ। क्या है? मैं कुछ नहीं हूँ,
میرے سے بہت سارے لوگ نیک لوگ ہیں جو چاہ چکے ہیں. واقعی حقیقت میں آپ دیکھیں گے تو ایسے بہت سارے نو مسلموں کو جو ابھی ابھی اسلام میں آئے ان کے ہاتھوں پہ اللہ نے 100 لوگوں کو ہدایت دے دی. کئی لوگ پابند بن گئے ہیں. ہم لوگ بہت دور ہیں, بہت دور ہیں مشمول میرے اپنے. ایک دوسری چیز جس کا ذکر یہاں انہوں نے کیا, فقدان القدوہ, دعوت کے میدان میں. ایک دوسری چیز جو ہم محسوس کر رہے ہیں وہ ہمیں اپنا کوئی قدوہ آئیڈیل نہیں مل رہا ہے. ٹیم کے اندر کوئی ایسا آدمی ہونا چاہیے جس کو ہم ساتھ رکھ کر چلیں, یہ ہمارے لیے نمونہ ہے, اس کی خدمات ہوں, اس کی کاوشیں ہوں, اس کی جد و جہد ہو, اس کی قربانیاں ہوں, جس کو دیکھ کر ہم کہیں کہ ہم اسے آئیڈیل بناتے ہیں, اس کو نقش راہ بناتے ہیں, یہ ہمارے لیے منزل ہے, یہ ہمارے لیے سنگ میل ہے, اسی کو ہم اپنا رہنما رہبر بنا کر ہم اس کے پیچھے چلتے ہیں. ایسا کوئی آدمی ہماری اس میں کیا نہیں ہے, مل نہیں رہا ہے. اور جن کو ملا ہے انہوں نے اسے تبرک بنا لیا ہے, جنہوں نے اس کو ہی منزل سمجھا ہے, بولا کہ یہی سب کچھ ہے. رہنما جو ملتے ہیں وہ اللہ تک پہنچانے کے لیے ملتے ہیں, اور وہیں پر آدمی رک نہیں جاتا ہے, بولا کہ یہی چھ ہمارے ہیں سب. نہیں, بس رہنما اس لیے بنائے جاتے ہیں کہ وہ جنت تک ہماری رہنمائی کریں, جنت تک ہمیں لے جائیں. انشاءاللہ کل کے درس میں اس کی کچھ تفصیل ہم سنیں گے. فقدان یعنی قدوہ, نمونہ کسے کہتے ہیں, کیسے آپ نمونہ بنے اپنے بعد میں آنے والوں کو. کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا. ہم صرف تلور بولیں, تلور کیسے بنتا آدمی, کیسے اس کے اندر وہ خوبی آتی ہیں کہ لوگ اسے کہیں کہ آپ قائد ہیں. کتنی قربانیاں آپ کو دینی پڑتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, آپ لوگوں کے لیے بہترین نمونہ ہے. تو انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لیں گے کہ یہ نمونہ کیا ہوتا ہے, سب سے بہترین نمونہ کون ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات شریفہ. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ بہتر بات سننے اور عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.